Okay. So what I am going to do, I'll make you write and I'll explain you the things. मैं बताती जाऊंगी और समझाती जाऊंगी. That is what we are going to do. So if the first convention that you should follow while writing a unit. Can you see my page? Whatever. Can you see whatever I'm writing? Is it very much yes, clear? Yes, miss. Yes, ma'am. Okay. So now the first rule to write a unit is that the unit is written by for any physical quantity. Okay. It can be any physical quantity. You have to represent the unit by a symbol. मतलब अब हर बार आपका ऐसा नहीं है कि लाइक यू आर राइटिंग 1 सेंटीमीटर तो आपको पूरा ऐसा 1 सेंटीमीटर ऐसा लिखना पड़े, ऐसा जरूरी नहीं है. यू कैन सिंपली राइट 1 cm. सो यू हैव टू रिप्रेजेंट द यूनिट, ऐसा यूनिट ऑफ एनी फिजिकल क्वांटिटी. आई एम टॉकिंग अबाउट ऑल द फिजिकल क्वांटिटीज. रिप्रेजेंटिंग अ यूनिट विद अ न्यूमेरिकल थिंग्स, यू डोंट हैव टू राइट एवरी टाइम, यू डोंट हैव टू राइट द होल फुल फॉर्म. यू कैन गो फॉर द सिंबल ऑफ द यूनिट. Is everyone clear to say? Like if you're writing 1 joule, so 1J is okay. You don't need to write J-O-U-L-E every time. Pura full form likhne ka, pura spelling likhne ka zarurat nahi hai. We'll simply go for symbols. Are you understanding? Samjha main kya boli? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, so write down the first rule for writing the essay. Write down unit of every physical quantity. Unit of every physical quantity. सब लोग लिख रहे हैं ना? Everyone is writing? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, लिखो. Unit of every physical quantity should be represented. Unit of every physical quantity should be represented. Unit of every physical quantity. Unit of every physical quantity should be represented by its symbol. Should be represented by its symbol. लिख लिया सबने? मैम शुड बी रिप्रेजेंटेड के बाद में क्या बोला आपने? बाय इट्स सिंबल. आपको सारे फिजिकल क्वांटिटी की यूनिट्स को उसके सिंबल्स में रिप्रेजेंट करना है न्यूमेरिकल्स के साथ. पूरा यूनिट का पूरा फुल फॉर्म लिखने की जरूरत नहीं है. रेड ऑन सेकंड. अब जरा सेकंड वन समझो. सेकंड वन ऑलरेडी मैंने आपको कल बताया था. यूनिट्स हमेशा हम स्मॉल लेटर से शुरू करते हैं. जो उनका नाम होता है हमेशा हम स्मॉल लेटर से शुरू करते हैं. डू यू रिमेम्बर दिस? डू यू रिमेम्बर? यस मैम. जब हम लिखते हैं व्हेन वी राइट अ सिंबल, तो अगर नॉर्मल ऐसा कोई यूनिट है तो वी रिप्रेजेंट इट बाय स्मॉल लेटर. बट अगर किसी साइंटिस्ट के नाम पे रखा हुआ है, इज अ नेम ऑफ अ साइंटिस्ट, इट्स नॉट जूल्स. इट इज जूल इज अ नेम ऑफ साइंटिस्ट. सो अगर साइंटिस्ट के नाम पे है तो उसका सिंबल कैपिटल लेटर से लिखा जाता है. कुछ याद आया? कुछ समझा मैंने क्या कहा? फॉर एग्जांपल सेंटीमीटर, मीटर, ये सारे साइंटिस्ट के नाम नहीं है, बट जूल हो गया, ये साइंटिस्ट के नाम पे रखे हुए यूनिट है. तो इनके सिंबल्स कैपिटल लेटर में लिखे जाते हैं. अगर आप सिंबल नहीं लिख रहे हो, पूरा यूनिट लिख रहे हो, तो वहां पर आपको स्मॉल लेटर से ही लिखना है सब कुछ. बट ये सिंबल में इनको थोड़ी सी वैल्यू दी गई है. Clear हुआ what I said? Clear? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, write down. Full name of the unit, second point. Full name of the unit always. starts
starts with small letter. Full name of the unit always starts with same letter. Always starts with same aka small. Sorry. Small letter. Name of the unit always starts with small letter. Same नहीं आएगा. Small आएगा. Always starts with small letter. If it is, even if it is named, even if it is named, even if it is named after a scientist. Even if it is named after a scientist. फिर से repeat कर रही हूँ. Full name of the unit. Full name of a unit always starts with small letter. Even if it is named after a scientist. Example, ये लिखो. 1 centimeter, 1 joule, 1 newton. ये examples लिखो. 1 centimeter, 1 joule, 1 newton. तीनों लिख के लो. हो जाए तो बोलना. हो गया मिस. Okay. But symbol for the unit, but symbol for the unit but ma'am, can you repeat? Yeah. Full name of the unit always starts with a small letter, even if it is named after a scientist. Example, 1 centimeter, 1 newton, 1 joule, etc. But symbol for a unit named after a scientist. But symbol for a unit named after a scientist should be represented by capital letter. Should be represented by capital letter. लिख लिया सबने? यस मैम. फॉर एग्जाम्पल ये 1J लिखो और 1N लिखो. राइट दिस. डन मिस. ओके ठीक है. नेक्स्ट लिखो. यूनिट्स को कभी भी प्लूरल में नहीं रिप्रेजेंट करते. फॉर एग्जांपल देखो, मैंने यहाँ पे जूल्स लिख दिया. मैंने पर्सनली इसको कट किया. कभी भी ऐसा एस नहीं डालते. लाइक इवन इफ इट इज 5 joule, यू विल राइट इट एज 5 joule. 5 joules नहीं आएगा. सो यूनिट्स आर नेवर रिप्रेजेंटेड इन प्लूरल फॉर्म. प्लूरल फॉर्म में यूनिट को कभी रिप्रेजेंट नहीं किया जाता. You are saying 5 second, 10 second, 15 second. You never say 15 seconds. This is a wrong way. Unit को कभी plural form में नहीं लिखा जाता. So this is an SI system.
एसआई सिस्टम के हिसाब से यूनिट हमेशा सिंगुलर फॉर्म में लिखा जाता है. समझ में आया व्हाट आई सेड? इवन इट इज 100 सेंटीमीटर, सो यू हैव टू राइट 100 सेंटीमीटर, यू डोंट हैव टू राइट 100 सेंटीमीटर्स. आपको वो एस नहीं लगाना है लास्ट में. समझा? इज इट ओके व्हाट आई सेड? यस टीचर. यस मिस. बोलो. लेकिन ग्राम भी एक यूनिट ही है ना? हाँ. तो हम उसको ग्राम्स नहीं बोल सकते? 5 grams नहीं बोलना. okay. 15 gram, 16 gram, साइंटिफिक पर्सन को ग्राम्स ये वर्ड नहीं बोलना चाहिए. इट शुड बी ग्राम. 5 volt. एस नहीं लगाना. समटाइम्स वी डू मिस्टेक, बोलते वक्त हमारा ध्यान नहीं होता और हम बोल देते हैं, बट अकॉर्डिंग टू द साइंटिफिक सिस्टम आपको यूनिट को कभी भी प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखना होता, नहीं होता बोलते वक्त. बट साइंटिफिक स्टडी आप जब करते हो, जब रिसर्च में आप कोई चीज लिखते हो, तो वहां पर आप कभी भी एस नहीं लगाते, क्योंकि साइंटिफिकली इट इज सेड दैट यूनिट यू हैव टू राइट इट इन सिंगुलर फॉर्म. समझे? यस मिस. समझे? लाइक व्हाइल स्पीकिंग, व्हाइल टीचिंग यू, कभी कभी टीचर्स के मुंह से निकल जाता है राइट डाउन 5 grams, बट दैट इज अ रॉन्ग वे. ग्राम्स जैसा कुछ नहीं होता है, क्योंकि एसआई सिस्टम के हिसाब से 5 gram इज द करेक्ट वे ऑफ writing the unit and dictating the unit. Write down. Okay. Dusri baat. Yeah, everyone. While writing the symbols, ye cheez humko zyada dhyan degi hai. मतलब ये एक्सेप्टेड है थोड़े देर के लिए. इफ यू राइट जूल्स, दिस इज एक्सेप्टेड. बट जब आप सिंबल लिख रहे हो तो आपको ऐसा नहीं लिखना है. तो ये पर्टिकुलरली ज्यादा फोकस जब आप यूनिट का सिंबल लिखते हो तब आपको ज्यादा ध्यान देना है. कुछ समझ में आ रहा है व्हाट आई एम सेइंग? समझा? मतलब व्हेन यू आर राइटिंग 5, और आप जैसे कि मैंने पहले बोला कि पूरा सेंटीमीटर लिखने की जरूरत नहीं है, बट इवन इफ यू आर राइटिंग, सो थोड़े देर के लिए ये कंसिडर किया जाएगा कि ठीक है यू हैव रिटन इट लाइक दिस, बट आप ऐसा नहीं लिख सकते 5 centimeters, दिस इज द रॉन्ग वे. तो ये चीज सिंबल में आपको बहुत ज्यादा ध्यान देनी है कि सिंबल को बिल्कुल भी प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखना है. दे आर एक्सेप्टेबल बट दिस इज नॉट. क्लियर विद द पार्ट? समझा? यस यस मैम. नाउ आफ्टर सेकेंड, the next rule is something like this. Like if you are writing 5 kilometer, so 5 kilometer karke aisa dot nahi dalna hai. You don't have to put any what I can say full at the end of the recommended letter. Matlab agar aap 5 centimeter likh rahe ho to uske baad aapko aisa full stop khatam nahi karna hai usko. So you don't have to use any type of symbols at the end of the units. पहली बात, सिंबल्स को बिल्कुल भी प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखना है, और दूसरी बात, कोई भी डॉट या फुल स्टॉप, कोई भी चीज यूनिट के एंड में, सिंबल के एंड में नहीं लिखना है. इज इट क्यू? समझा? यस मिस. इज द टू रूल्स क्लियर टुगेदर? आपको प्लूरल फॉर्म में सिंबल्स को नहीं रिप्रेजेंट करना है. दिस इज समवेयर एक्सेप्टेबल. हालांकि इतना बड़ा लिखने ही नहीं जाते, बट अगर हम इसको इस फॉर्म में लिख रहे हैं तो इसको तो प्लूरल में आपको कभी कंसीडर नहीं करना है. नेवर एवर यू हैव टू डू. अगर आपने 5 जूल लिखा तो यू हैव टू सिंपली राइट 5J, उसका प्लूरल फॉर्म में नहीं जाना है. क्लियर हुआ सबको? और आपको कोई भी यूनिट लिखने के बाद उसके पीछे फुल स्टॉप नहीं डालना है. इज एवरीवन क्लियर विद दिस? सबको समझा? यस मैम. ओके, राइट डाउन द टू रूल्स. सिंबल्स ऑफ यूनिट symbols of unit should not be written in plural form symbol of unit should not be written in plural form
and it should not have and it should not have any full stops at the end of the letter and it should not have koi chuta nahi hai na ya wapas repeat karu no miss sir miss wapas repeat miss idhar thodi disturb symbol theek hai likho symbol of unit symbol of units should not be written in plural form symbol of unit should not be written in plural form and it should not have and and it should not have any full stop and it should not have any full stop at the end and it should not have any stop at the end of the letter and it should not have any full stop at the end of the letter ठीक है यस मिस ओके नेक्स्ट देखो जरा ओके डू यू रिमेंबर व्हाट इज द यूनिट फॉर स्पीड फॉर्मूला फॉर स्पीड इज व्हाट वाज द फॉर्मूला फॉर स्पीड डिस्टेंस अपॉन टाइम टाइम यूनिट क्या था इसका What was the meter unit? Per second. Meter per second. Meter per second. यही था अब acceleration का formula क्या था याद है आपको Change in velocity upon time. Yes. अब velocity का अगर आपको याद हो मैंने इस तरीके से आपको करना सिखाया था unit होता है meter per second. और इसका unit होता है second. कुछ याद आ रहा है ऐसा यस मिस पर हम यूनिट पे ऐसे ही रुक गए थे क्या स्टॉप हो गए थे क्या नहीं हमने इसको किस फॉर्म में लिखा था हाउ वी हैव रिटन इज दिस इज मीटर पर सेकंड स्क्वायर फिर इसको ऐसा भी लिख सकते हो मीटर दोनों तरीका सही है करेक्ट है या तो ऐसा ये इंडाइसेस रूल के हिसाब से ये सेकंड ऊपर गया तो माइनस टू हो गया कुछ समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रही हूँ मतलब यूनिट को आप इस फॉर्म में नहीं लिख सकते आपका यूनिट या तो इस फॉर्म में लिखना है या तो इस फॉर्म में लिखना है कुछ समझ में आ रहा है मैडम सिंह समझा हाँ अगर डिनोमिनेटर में दोनों सेम है तो आपको यूनिट को इस तरीके से नहीं छोड़ना है आपको यूनिट को वो डिनोमिनेटर वालों को साथ में लाकर उसको सिंप्लीफाई करके को लिखना है क्लियर हो रहा है सबको ये सारा ये वाला रूल सबको क्लियर है बच्चों आगे बढ़ू यस यस ठीक है अब सेकेंड लास्ट यूनिट देखो फिर लास्ट यूनिट फिर लास्ट रूल थोड़ा अच्छे से समझाऊंगे सेकेंड लास्ट रूल ये रूल क्या बोलता है कि समझो अगर आपको कोई एक यूनिट लिखना है लेट्स से चलो पावर का यूनिट आपको याद है पावर का यूनिट क्या था डू यू रिमेम्बर एसआई सिस्टम के फॉर्म में बताओ
वॉट के अलावा वॉट वॉट इज वन वॉट, वन वॉट क्या था हमारा? पावर वॉस, देखो जरा पीछे जाके पेज, पावर वॉस एम्पियर, नो पावर का यूनिट देखो, पावर का फॉर्मूला देखो, बुक में पीछे जाके, पावर वॉस वर्क डन अपॉन टाइम, यही था ना पावर? यस है कि नहीं? एंड वर्क डन वॉज मेजर्ड इन, वर्क डन इज मेजर्ड इन, वर्क डन इज मेजर्ड इन व्हाट? जूल। फिर रूल क्या बोलता है वो समझो, रूल ये बोलता है कि अगर समझो आपने सिंबल लिखा जूल के लिए जे और टाइम के लिए एस, आप ऐसे नहीं लिख सकते, यू कैन नॉट राइट समथिंग लाइक दिस। मतलब एक का फुल फॉर्म लिखो और एक का आप शॉर्ट फॉर्म लिखो, ये तरीका गलत है, आपको दोनों का सिंबल लिखना होगा। तो समझ रहे हो मैं क्या बोल रही हूँ? कुछ समझा मैंने क्या कहा? Yes, miss. Yes. मतलब एक आप फुल फॉर्म लिखो और एक आप सिर्फ शॉर्ट लिखो, ये तरीका गलत है, इस तरीके से आप नहीं लिख सकते, आपको दोनों को सिंबल फॉर्म में या दोनों को फुल फॉर्म फॉर्म में लिखना पड़ेगा। कुछ समझ में आ रहा है? Yes. Yes. Yes, miss. ठीक है जरा ये दोनों रूल्स लिख के लो अभी, चलो स्टार्ट राइटिंग। राइट ऑन नेक्स्ट, द यूनिट ऑफ अ फिजिकल क्वांटिटी, द यूनिट ऑफ अ फिजिकिटी The unit of a physical quantity in numerator and denominator, the unit of a physical quantity in numerator and denominator should not be the unit of a physical quantity, the unit of a physical quantity, the unit of a physical quantity should not be written as, ye wala part likh ke do, should not be written as मीटर पर सेकेंड, ऐसा नहीं लिखना है हमको। द यूनिट ऑफ अ फिजिकल क्वांटिटी शुड नॉट बी रिटन एज, ये लिखो मीटर पर सेकेंड ऐसा नहीं है हमको। इट शुड बी रिटन एज ये, और ये लिख के लो, इट शुड बी रिटन एज ये और ये दोनों, या तो इस तरीके से लिख सकते हैं या तो इस तरीके से लिख सकते हैं, इट शुड बी रिटन एज दिस एंड दिस। ठीक है सबने लिख लिया? कोई ऐसा है जो जो छूट गया हो, रिपीट करूं? व्हाइल राइटिंग फॉर एनी फिजिकल क्वांटिटी, फॉर राइटिंग अ यूनिट, फॉर राइटिंग मिस ये नेक्स्ट पॉइंट है, बोलो बोलो, ये नेक्स्ट पॉइंट है, हाँ ये नेक्स्ट पॉइंट है, फॉर राइटिंग अ यूनिट ऑफ एनी फिजिकल क्वांटिटी
we should writing a unit for any physical quantity, we should avoid mixing of, we should avoid mixing of, we should avoid mixing of we should avoid mixing of symbol and name. We should avoid mixing of symbol and name. मतलब symbol और नाम mix करके नहीं लिखना है, या तो पूरी तरीके से symbol पे रहो या तो पूरे name पे रहो. We should avoid mixing of symbol and name. समझ में आया ये? रूजा? बोलो बच्चों. Yes, ma'am. बोल जरा समझो क्या बोल रहा है वो. अगर समझो कोई दो यूनिट्स को आपको लिखना है, ठीक है, तो आइदर यू कैन राइट, फॉर एग्जांपल जैसे वेलोसिटी का यूनिट था तो वो हम कैसे लिखते थे, मीटर पर सेकंड, या आप उसको ऐसा लिख सकते हो मीटर माइनस वन, या फिर ऐसा भी लिख सकते हो मीटर हाइफन एस इनवर्स. समझ में आ रहा है? दिस आर द थ्री वेज ऑफ राइटिंग. अगर मीटर पर हो, मीटर करके थोड़ा सा स्पेस छोड़ के पर सेकंड लिख सकते हो, या मीटर हाइफन डाल के ये लिख सकते हो. समझ में आ रहा है? समझा? यस. सो दिस आर द थ्री वे टू राइट, बट दिस इज नॉट दैट इम्पोर्टेंट. ये तो हमको पता है. अब जो समझा रही हूँ जरा वो देखो. जो 10 के पावर्स होते हैं उनको लिखने के लिए थोड़े एक स्पेशल ऐसे नाम दिए जाते हैं. जैसे कि आपको पता है कि 10^3 ग्राम लिखते थे, 10^3 ग्राम को 1 किलोग्राम, मतलब 10^3 को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता था, स्मॉल कैसे, समझा ही 10^2, अगर समझो देयर इज 10^-3 सेकंड, दिस इज 10^-3 सेकंड, सो दिस इज आल्सो रिटन एज मिलीसेकंड, दैट इज 1 मिलीसेकंड. और इसको ऐसे भी लिख सकते हो 1 मिलीसेकंड. कुछ समझे? यस मिस. यस मिस. 10^-6 सेकंड, 10^-6 को लिखा जाता है 1 माइक्रोसेकंड. क्या बोलते हैं इसको? 1 माइक्रोसेकंड. और इसको जो सिंबल दिया जाता है वो ऐसा दिया जाता है, दिस इज माइक्रो म्यू. ये तुमने देखा है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को भी आप इसी से रिप्रेजेंट करते हो. 10 स्टैंडर्ड में आपने किया है इसको रिप्रेजेंट. कुछ याद आ रहा है? सो दिस इज 1 माइक्रोसेकंड. ये आपका यहाँ का लैंग्वेज नहीं है. दिस इज नॉट योर सिंपल अल्फाबेटिकल लैंग्वेज. ये कौन सा लैंग्वेज है पता है किसी को? अल्फा, बीटा, गैमा, कौन से लेटर्स है ये? म्यू कौन से लेटर्स में से आता है? इट इज अ ग्रीक लेटर. म्यू बोलते हैं इसको. सो इट इज 1 माइक्रोसेकंड. माइक्रोसेकंड को सिंबल में 1 म्यू. समझ में आ रहा है? समझे व्हाट आई से? बोलो बच्चों. यस मैम. यस मैम. वैसे ही 10^-9 के लिए भी है. 10 इज रिटन एज 1 नैनोसेकंड. स्मॉल एन से रिप्रेजेंट किया जाता है. क्या बोलते हैं इसको हम लोग? 1 नैनोसेकंड. सबको सबको क्लियर है? किसी को कोई डाउट है इसमें? 1 मिलीसेकंड, 1 माइक्रोसेकंड, 1 नैनोसेकंड, सबको क्लियर है? यस. अब आप ये 1 माइक्रो नहीं लिख सकते. लाइक अगर आपने ये समझो ये ऐसा लिखा 10^-6,
तो आप इसको ऐसा नहीं लिख सकते कि ठीक है 10 रेस टू माइनस 6 मतलब 10 रेस टू माइनस 3 और 10 रेस टू माइनस 3 तो होता है, तो यू कैन नॉट राइट इट एज एम एस, ऐसा नहीं लिख सकते। अगर 10 रेस टू माइनस 6 है तो आपको सीधा इसको 1 माइक्रोसेकेंड इसके ही सिंबल में लिखना है। समझा? यस। सो ये यूनिट ये रूल लिख के लो, राइट डाउन द यूनिट विच हैव द यूनिट विच हैव 10 रेस टू पावर The unit which have 10 raised to power, the unit which have 10 raised to power, bracket में लिखो positive या और negative, कोई भी power हो सकता है। The unit which have 10 raised to power, positive or negative, bracket में positive or negative, the unit which have 10 raised to power, bracket में लिखो positive or negative. Positive or negative can be written as, you can write or you cannot, that is on your choice, aise koi compulsory nahi karta aapko likhne ke liye, can be written as ye likh ke lo to 3 gram is 1 kilogram, k chota likhna, dikh raha hai? Example 10 raised to 3 gram 1 kilogram, dusra example likho, tisra example likho aur ye chautha, ye charo examples likh ke lo, हो गया मिस सब नहीं मिस रुको एक मिनट ठीक है मैम वोट वाला 10 रेस टू माइनस 2 है ना 10 रेस टू माइनस 9 नैनो इसके बाद मैं जो सिखाने वाली हूँ बहुत कॉन्सेंट्रेट करके समझना जो भी समझाऊंगी एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू वो सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है हो गया लिख के सबका यस यस मैम ठीक है अब ध्यान से सुनो मैं क्या बोलती हूँ नेक्स्ट we are going to start with important for your entrance point of view and your board's point of view dimensions and dimensional
एनालिसिस। यहां से आपके चैप्टर का एक बहुत ही नया टर्न शुरू हो रहा है, सो बहुत कंसंट्रेट करना और बहुत अच्छे से समझना। अच्छा बच्चों अब ये बताओ, बिफोर स्टार्टिंग विद डाइमेंशंस एंड डाइमेंशनल एनालिसिस, इस टॉपिक से पहले मैंने जितना भी टॉपिक पढ़ाया सब कुछ क्लियर है? किसी को कहीं पर कुछ डाउट है, स्पेशली कन्वर्जेंस वाला पार्ट? सब no कुछ क्लियर है? नो no, मिस। कहीं पर कुछ प्रॉब्लम नहीं है पक्का? हाँ। आगे बढ़ू? क्योंकि मैं बहुत ही ज्यादा अब जो टर्न मैं लेने वाली हूँ इस चैप्टर में, कहीं ना कहीं अगर आपका कन्वर्जन थोड़ा स्ट्रांग हुआ होगा तो आपको चीजें थोड़ी इजी चली जाएंगी, बट अगर आप वहां कहीं अटके हो तो यहाँ पे भी मैं वो चीजें रिपीट करूंगी, तो आप लोग वो क्लियर करके ले लें। मतलब आई मीन टू से कि यहाँ से चैप्टर एक नए पार्ट से शुरू होता है, तो आपको थोड़ा ध्यान लगाकर और थोड़ा कॉन्सेंट्रेट करके समझना होगा। अगर अभी नहीं समझोगे कभी भी नहीं समझोगे, ये बात क्लियर करके ले लो, ठीक है? सो बी यू हैव टू कीप योर वेरी मीन्स यू हैव टू बी वेरी कॉन्सेंट्रेटेड ओवर हियर, ठीक है? ठीक है फाइन। अच्छा मुझे एक बात बताओ कि द पेपर ऑन विच आई एम राइटिंग इट इज डायमेंशनल, टू डायमेंशनल और थ्री डायमेंशनल? आप लोग बोलते ना थ्री डायमेंशनल मूवी है, टू डायमेंशनल है, वन डायमेंशनल है, कि डायमेंशन होता क्या है? व्हाट डू यू मीन बाय वन डायमेंशन, व्हाट डू यू मीन बाय टू डायमेंशन एंड व्हाट डू यू मीन बाय थ्री डायमेंशन? जो पेपर पे मैं लिख रही हूँ वो कौन सा डायमेंशन है, वन डायमेंशन है, टू डायमेंशन है, थ्री डायमेंशन है, या डायमेंशन क्या होता है? व्हाट इज डायमेंशन? किसी को आइडिया है? आप कितने डायमेंशनल वर्ल्ड में रहते हो? थ्री डायमेंशन। तो वो थ्री डायमेंशनल वर्ल्ड का मतलब क्या है? व्हाट डज दैट मीन? उसका मीनिंग क्या है? जब आप बोलते हो कि आप थ्री डायमेंशनल वर्ल्ड में रहते हो, इसका मतलब क्या है आपका ये डायमेंशन? हम लोग एक चीज को तीन डायमेंशन से देख सकते हैं। एक चीज को तीन डायमेंशन से देख सकते हो, मतलब इट हैव थ्री फेसेस। मेरे क्यूब के पास तो छह फेसेस होता है, वो छह डायमेंशनल हो गया क्या? क्यूब के पास छह फेसेस होता है कि नहीं होता है? छह फेस होते हैं ना उसका? पर तीन फेस स्पेसिफिक है, अबाव फेस, फ्रंट फेस एंड साइड फेस। यस, सो समझो अब डायमेंशन को मैं क्या बोल। डायमेंशन का मतलब होता है कि जैसे अभी किसी ने बोला कि हम लोग किसी भी चीज को कितने डायरेक्शन से देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल इंडिपेंडेंट, ये वर्ड डायरेक्शन से देखने से पहले मैं एक वर्ड इंडिपेंडेंटली, मतलब वो डायरेक्शंस अलग अलग स्पेसिफाइड होने चाहिए, एक दूसरे पे डिपेंडेंट नहीं होने चाहिए। लेट्स अंडरस्टैंड दिस। मैंने आपको पूछा आई एम राइटिंग ऑन अ पेपर, दिस पेपर आई कैन यूटिलाइज इन हाउ मेनी वे, ठीक है? पेपर को कितने वे में यूटिलाइज कर सकते हो? सो व्हेन आई एम राइटिंग ऑन दिस पेपर, एक तो मैं आगे आगे की तरफ जा सकती हूँ लिखते हुए, करेक्ट है? और दूसरा मैं कहाँ आ सकती हूँ? नीचे नीचे की तरफ। अगर मुझे इस पेपर पे लिखना है तो यही दो डायरेक्शन है जिसमें मैं इसको यूटिलाइज कर सकती हूँ, हाँ या ना? बाहर की तरफ कुछ यूटिलाइज कर सकती हूँ क्या? ऐसे हवा में लिख सकती हूँ क्या? नहीं। अगर मुझे इस प्लेन पे रहना है, प्लेन इस पेपर पे रहना है, तो मुझे मेरे पास कौन से दो डायरेक्शन है इसको यूज करने के? एक तो ये डायरेक्शन है ना, और दूसरा मैं नीचे नीचे या ऊपर ऊपर की तरफ? नीचे ऊपर को हम एक ही कंसीडर करेंगे, लेफ्ट राइट को हम एक ही कंसीडर करेंगे। तो एक तो मैं ऐसा इस लाइन पे जा सकती हूँ और दूसरा मैं इस लाइन पे आ सकती हूँ। सो दिस पेपर, इसमें कितने डायरेक्शन को मैं यूटिलाइज कर सकती हूँ? हाउ मेनी डायरेक्शन आई कैन यूटिलाइज? टू। सो योर पेपर इज अ टू डायमेंशनल सिस्टम। कुछ समझा? कुछ समझा? हाँ या ना? Yes, आपका हाँ. जो बोर्ड होता है क्लास में, आपका क्लास का जो बोर्ड होता है वो क्या है? वन डायमेंशनल है, टू डायमेंशनल है, या थ्री डायमेंशनल? टू डायमेंशनल। गिव मी द एग्जांपल। टू डायमेंशनल।
सर एक कॉर्नर से शुरू करके सीधा सीधा जा सकते हैं, फिर नीचे आ सकते हैं, फिर सीधा सीधा जा सकते हैं, दो ही डायरेक्शन में उसको यूटिलाइज किया जा सकता है, हाँ या ना? हाँ ओके. लेट्स से देयर इज अ थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर. ऐसा एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है, मैंने उसको किसी पर्सन को बोला इस पे चलो. यू हैव टू वॉक ऑन दिस लाइन, इस पे आपको चलना है. ना मुझे ना मैं लेफ्ट जा सकती हूँ, ना मैं राइट जा सकती हूँ, ना मैं और कहीं हाइट पे जा सकती हूँ, मुझे पर्टिकुलरली इसी पे चलते रहना है. ये कितना डायमेंशन हो गया? वन डायमेंशन. यस, इट इज अ वन डायमेंशन. लेट्स मूव. अब आपका जो वर्ल्ड है उसमें आप लेफ्ट जा सकते हो, इसको मैंने एक्स एक्सिस ले लिया, आप सामने आ सकते हो, मैंने इसको वाई एक्सिस ले लिया, और आप ऊपर की तरफ जा सकते हो, मैंने इसको जेड एक्सिस ले लिया. तो जिस सिस्टम में आप रहते हो वो कितने डायमेंशंस का है? सामने, ऊपर, बराबर कितने डायमेंशंस का है? और लेफ्ट राइट, आप लेफ्ट राइट मूव हो सकते हो, आप ऊपर नीचे जा सकते हो. फोर. नो, फिर से सोचो. टू. थिंक अबाउट इट अगेन. टू. ये ऊपर जाने का पार्ट है, नीचे से आप ग्राउंड से शुरू किए, नीचे की तरफ गए. एक ये है, आप लेफ्ट लेफ्ट में शिफ्ट होते गए, और एक ये आप बाहर की तरफ आते गए. कितने डायरेक्शन है टोटल? थ्री. सो यू लिव इन अ थ्री डायमेंशनल वर्ल्ड. जब आप उसका हाइट, ब्रेथ और लेंथ, ये तीनों देख पाते हो, हाइट, ब्रेथ और लेंथ तीनों, देन यू से इट इज अ थ्री डायमेंशनल सिस्टम. इस सिलेंडर के अंदर का सेक्शन देखो, सिलेंडर के अंदर का सेक्शन देखो, इसका हाइट आप बोल सकते हो, इसका लेंथ आप बोल सकते हो कि ये साइड से ये कितना मोटा है. हाइट, लेंथ, ब्रेथ. हाइट, लेंथ, ब्रेथ, कितना डायमेंशन होगा ये? थ्री. थ्री डायमेंशन. इसका सेक्शन समझो. अब इसको, ये कितना लंबा है वो हाइट, ये लेफ्ट साइड से कितना चौड़ा है, लेफ्ट या राइट साइड से, दैट इज ब्रेथ. ये सामने और पीछे की तरफ कितना फूका हुआ है, दैट गिव्स यू द थिकनेस ऑफ द सिलेंडर. क्यों कितना थिक है, समझ में आ रहा है? व्हाट आई एम सेइंग, कुछ समझ रहा है? सो सिलेंडर के अंदर का सेक्शन इज योर थ्री डायमेंशनल. तीन क्वालिटीज बता रहे हो ना, ये और ये. तो आप थ्री डायमेंशनल सिस्टम में रहते हो. अच्छा आप एक बात बताओ मुझे, एरिया ऑफ समथिंग, मैं तीन डायग्राम ड्रॉ कर रही हूँ अब आपके सामने, मैं धीरे धीरे आपको थोड़ा सा डायमेंशन की तरफ लेकर जा रही हूँ. अभी तक आपने डायमेंशन कुछ देखा नहीं है, अभी सिर्फ डायमेंशन समझ रहे हैं हम, बेसिकली जो हमने देखा है उतने में. दिस इज वन डायमेंशन, टू डायमेंशन और थ्री डायमेंशन? वन डायमेंशन. This is two dimensions. And this three dimensions. Length, breadth, height है ना इसको? Length है, breadth है और height है? Yes. So ये कितना हो गया? Three dimension. मतलब इसको हम तीन तरीके से देखेंगे. एक तो ये कितना बड़ा है, कितना लंबा है, ये साइड से ये कितना लंबा है, और बाहर और अंदर की तरफ ये कितना फैल रहा है. इसमें अंदर का कंसेप्ट नहीं है, इसमें सिर्फ लंबा और लेफ्ट और राइट वाला सेक्शन है. ये वाला हाइट, ये वाला सेक्शन है और ये वाला सेक्शन है, ये बाहर और अंदर नहीं जा रहा है. सो ये टू डायमेंशनल में रेस्ट्रिक्ट हो गया है. और इसमें वाला भी सेक्शन खत्म हो गया, एक ही डायरेक्शन है, लेफ्ट और राइट. कुछ समझ रहे हो?
कुछ समझ में आ रहा है? यस मिस. सो दिस इज वन डायमेंशन, दिस इज टू डायमेंशन एंड दिस इज थ्री डायमेंशन. अब इसका साइज निकालना होगा तो आप सिंपली क्या लोगे, स्केल लोगे और इसका लेंथ देख लोगे. स्केल लेकर आप इसका लेंथ देखोगे कि कितना वैल्यू है. समझो ये 5 सेंटीमीटर है, मैंने 5 सेंटीमीटर समझो 5 मीटर है, लेट्स से मैंने इसको 5 मीटर लिख दिया. अब मुझे ये देखना है कि ये कितना साइज का है. तो यहाँ पे भी मैं स्केल लेके काम करूंगी क्या, से काम हो जाएगा क्या? मुझे ये देखना है कि इसका टोटल साइज कितना है. तो इसका टोटल साइज आप कैसे निकालते हो, कुछ याद है? साइज ऑफ द लेंथ इनटू रेक्टेंगल इज 2 मीटर एंड दिस इज 3 मीटर. व्हाट इज द टोटल साइज ऑफ दिस रेक्टेंगल? एरिया बताओ इसका. 6 मीटर. सिर्फ 6 मीटर लिखोगे? नहीं, 6 मीटर लिखोगे. 6 मीटर स्क्वायर. कुछ याद आ रहा है ऐसा? कुछ याद आ रहा है या नहीं आ रहा है? हाँ ये ना, हाँ सबको समझ में आ रहा है? बाकी कोई ऐसा है जिसको नहीं समझ रहा है मैं क्या बोल रही हूँ? बच्चों मैं बहुत बेसिक लेके जा रही हूँ, तो फर्स्ट सेकंड स्टैंडर्ड की बात है. कोई भी ऐसा पूछो, ये समझा सबको? 5 मीटर मैंने स्केल लेके मेजर कर दिया, ये क्लियर हुआ सबको? yes, है ना? 28 लोग है ना बैच में, 28 लोगों का वॉइस चाहिए मुझे, ये क्लियर हुआ सबका? यस मिस. टेंशन है, ये क्लियर हुआ कि इसके में सिर्फ एक ही डायरेक्शन में जा सकते हो, लेफ्ट या राइट? हाँ या ना? यस मिस. अब मैं जब इसका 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 साइज देख रही हूँ, तो इसका साइज देखने के लिए मैं स्केल लेके काम नहीं कर सकती, मुझे इसका एरिया निकालना पड़ेगा. हाँ या ना? हाँ. और ये रेक्टेंगल का एरिया हमको पता है, लेंथ इनटू ब्रेथ होता है. सो लेंथ इनटू ब्रेथ करोगे तो आपको 6 मीटर स्क्वायर मिलेगा. ठीक है? ठीक है या नहीं? हाँ मिस. हाँ मिस. ठीक है कि नहीं किया है? अब मैं इसका लेंथ ब्रेथ और हाइट तीनों दे रही हूँ. अब इसमें क्या करोगे, इसमें एरिया निकालोगे कि वॉल्यूम निकालोगे इसका साइज निकालने के लिए? वॉल्यूम. वॉल्यूम बोलोगे? फॉर्मूला बोलो. वॉल्यूम लेंथ इनटू बोलो. लेंथ इनटू ब्रेथ इनटू हाइट, यही है. 2 मीटर इनटू 3 मीटर इनटू 5 मीटर, यही होगा. हाँ है ना? यस. व्हाट इज द आंसर? 30 मीटर. यूनिट सोचो. 30 मीटर क्यूब. कोई किलोग्राम बोला? अरे किलोग्राम कैसे आएगा बेटा, मीटर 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 तीनों मीटर यूनिट है, तो आपका किलोग्राम कहाँ से आ गया इसके अंदर? तो 1 मीटर 2 मीटर 3 मीटर, 3 मीटर मल्टीप्लाई हुआ ना, तो ये क्या बन गया? 30 मीटर क्यूब. जब 1 डायमेंशन था तो सिर्फ मीटर, 2 डायमेंशन आया मीटर स्क्वायर, और 3 डायमेंशन आया तो क्या आया गया, क्या आ गया? मीटर क्यूब. मतलब ये जो पावर है इसका, इसके ऊपर पावर 1 है, इसके ऊपर 2 है, इसके ऊपर पावर 3 है. ये पावर हमको डायमेंशन के बारे में बताता है कि आप कितने डायमेंशन में बात कर रहे हो. कुछ समझ में आया? कुछ समझा? यस मिस. यस मिस. सबको क्लियर हुआ मैंने क्या बोला? फिर से रिपीट करूं? करूं रिपीट? हाँ या ना? नो मिस. नहीं मिस. सबको क्लियर है? कोई भी ऐसा है जो अटका हो? नो. मिस. ये बात क्लियर हुआ कि लेंथ आपको सिर्फ लेंथ है तो आपको वो 1 डायमेंशन के बारे में बताता है. जब आप एरिया कैलकुलेट करते हो तो आप कितने डायमेंशन की बात करते हो? तो आप कितने डायमेंशन की बात करते हो? 2 डायमेंशन. और जब आप वॉल्यूम कैलकुलेट करते हो आप कितने डायमेंशन की बात करते हो? 3 डायमेंशन. कुछ समझ रहा है? और ये जो यूनिट का पावर है, ये यूनिट का पावर हमको क्या एक्सप्लेन करता है? ये यूनिट का पावर हमको किसके बारे में बताता है? डायमेंशन. डायमेंशन के बारे में.
यहाँ पर पावर कितना है वन, इज वन डायमेंशनल. यहाँ पर पावर कितना आया टू, तो मतलब ये दो डायमेंशनल. यहाँ पर पावर कितना आया थ्री, मतलब क्यूबिकल जो पार्ट होता है वो थ्री डायमेंशनल होता है. कुछ समझे? आज तक मैक्सिमम तीन डायमेंशन ही प्रूफ हो पाए हैं प्रैक्टिकली. प्रैक्टिकली तीन से डायमेंशन तीन प्रूफ नहीं हो पाए, बट मैथमेटिकली देर कैन बी एनी नंबर्स ऑफ डायमेंशन. पर प्रैक्टिकली प्रूफ आज तक सिर्फ तीन ही डायमेंशन हो पाए. ओके, आई हैव अ सर्कल एंड आई हैव अ स्फीयर. स्फीयर का मतलब पता है ना क्या होता है? आपका बॉल स्फीयर होता है. योर बॉल इज अ स्फीयर, योर अर्थ इज अ स्फीयर. इट्स नॉट परफेक्ट स्फीयर, बट ऑफ कोर्स इट इज अ डिफरेंट शेप, बट लेट्स टेक इट अस स्फीयर. तो सर्कल, और बताओ सर्कल इज अ वन डायमेंशन, टू डायमेंशनल और थ्री डायमेंशनल? वन डायमेंशन. फिर से सोचो, ये मैंने सर्कल ड्रॉ किया है, सर्कल इज अ वन डायमेंशनल और थ्री डायमेंशनल? फिर से सोचो टू. फिर से सोचो टू डायमेंशनल. देखो एक यहाँ पर ऐसा है और एक ऐसा है. ये लेफ्ट राइट यूज कर सकते हो, नहीं यूज कर सकते हो. सर्कल है मतलब इसी पे चिपका हुआ रहेगा. कुछ समझे? सो सर्कल इज अ टू डायमेंशनल. इसलिए सर्कल का साइज निकालने के लिए आप लोग एरिया निकालते हो. निकाला है कि नहीं निकाला है सर्कल का साइज? किससे निकाला है? एरिया निकाल देते हैं ना. हाँ या ना? यस मिस. लेट्स टॉक अबाउट स्फीयर. जब आप बॉल लेते हो, जब आप बॉल लेते हो, व्हेन यू टेक अ बॉल, व्हेन यू टेक अ स्फीयर, स्फीयर का अगर आप शेप देखो, स्फीयर के पास हाइट होती है, लेफ्ट राइट का सेक्शन भी होता है, और बाहर की तरफ कितना फुगा है और अंदर की तरफ कितना फुगा है वो भी एक पार्ट होता है. तो स्फीयर कितने डायमेंशन का हो गया? थ्री डायमेंशन. थ्री डायमेंशन. थ्री डायमेंशन. स्फीयर इज अ थ्री डायमेंशन. कुछ समझ में आ रहा है डायमेंशन का मतलब? यस मिस. हो रहा है. अब ये बात तुमको फोकस रखनी है कि ये जो पावर्स है, ये जो यूनिट के पावर्स होते हैं, ये इनके डायमेंशंस के बारे में बताते हैं. कुछ समझा मैंने क्या कहा? yes, कुछ समझा? yes, तो किसी ने पूछा कि ये डायमेंशन क्या होता है, तो इतना मैंने जितना एक्सप्लेन किया आपको उतना जाने की जरूरत नहीं है. सिंपल एक साइंटिफिक स्टेटमेंट देना है. मैंने जो इतने सारे एग्जाम्पल लिए आपको समझाने के लिए कि आपको समझ में आए कि डायमेंशन का रियल मतलब क्या है, बट साइंटिफिक है कि किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का जो यूनिट होता है, ध्यान से सुनो मैं जो बोल रही हूँ, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का जो यूनिट होता है का जो पावर होता है वो हमको डायमेंशन के बारे में बताता है. कुछ समझे? कुछ समझा? व्हाट आई सेड? 1% 2% समझा? समझा मैम. फिर से सुनो, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी, लेंथ, एरिया, वॉल्यूम, ये सब फिजिकल क्वांटिटीज को मेजर कर सकते हैं हम. याद है ना फिजिकल? फिजिकल क्वांटिटी इज समथिंग यू कैन मेजर. किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के यूनिट का, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के यूनिट का जो पावर होता है वो उसके डायमेंशन के बारे में समझाता है. समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रही हूँ? समझा व्हाट आई सेड? हाँ मिस. यस मिस. कोई भी ऐसा है जिसको नहीं क्लियर हुआ कि नहीं मैम डायमेंशन नहीं समझा, तो प्लीज पिक इट अप अभी कर लो, क्योंकि ये एकदम एबीसीडी लेवल पे चल रहा है. डायमेंशन आपको एंट्रेंस एग्जाम का बहुत ही फेवरेट क्वेश्चंस का टॉपिक है. आपको वो लोग डायमेंशन निकालने के लिए देते हैं, तो आपको वो आना चाहिए. समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रही हूँ? समझा? ओके, सो आई एम अस्यूमिंग कि आप लोगों को डायमेंशन का मतलब समझ गया है. आपको कोई भी एक क्वांटिटी दी जाएगी, उसके यूनिट को देखना है, उसके पावर को देखना है और बताना है कि डायमेंशन क्या है. फॉर एग्जाम्पल, मैंने एक क्वांटिटी दी सेकेंड,
उसके ऊपर मैंने डाल दिया स्क्वायर, तो ये कितने डायमेंशन है इसके? व्हाट इज द डायमेंशन ऑफ साइड? टू डायमेंशन है. तो इस क्वांटिटी के यूनिट के पावर को डायमेंशन रिप्रेजेंट करता है. सॉरी, किसी भी यूनिट का भी क्वांटिटी का यूनिट का जो पावर है वो डायमेंशन को रिप्रेजेंट करता है. दैट मींस द डायमेंशन. आर यू क्लियर? यस यस मैम. ओके, लेट्स मूव अहेड. सो वी आर वेरी मच क्लियर विद डायमेंशन. लेट्स अंडरस्टैंड डायमेंशनल फॉर्मूला. सबको मेरा पेज दिख रहा है क्लियरली? डायमेंशनल फॉर्मूला. और डायमेंशनल फॉर्मूला का क्या मतलब है वो समझो. एक एग्जाम्पल करके दिखाती हूँ, ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा. ठीक है, डायमेंशनल फॉर्मूला लिखते वक्त हम फंडामेंटल क्वांटिटीज का यूज करते हैं. कितने फंडामेंटल क्वांटिटी होते हैं बच्चों? बताया था ना मैंने, सेवन. तो ऑफकोर्स फंडामेंटल क्वांटिटी मतलब एक्चुअली हम फंडामेंटल यूनिट्स का यूज करते हैं. किसका यूज करते हैं हम? फंडामेंटल यूनिट्स. फंडामेंटल यूनिट्स. बट इसको लिखने का तरीका थोड़ा अलग है. डायमेंशनल फॉर्मूला को लिखने का तरीका थोड़ा अलग है. ध्यान से समझो क्या तरीका है. ओके, इट इज 4:08. आवर लेक्चर वाज फ्रॉम 3 to 4, राइट? सो मैं डायमेंशनल फॉर्मूला स्टॉप कर रही हूँ. मैं नहीं सिखा रही हूँ अभी आपको. डायमेंशन तक सबको क्लियर हो गया? यस मैम. ओके, सो हम नेक्स्ट लेक्चर में डायमेंशनल फॉर्मूला से शुरुआत करेंगे. प्लीज You are not being absent in the lecture. Absent मत रहना, क्योंकि यहाँ से हम बहुत कुछ important सीखने वाले हैं.